राजश्री मैम, यस कैन यू हियर मी? राजश्री मैम, सम लाइक इशू एट हर साइड. हेलो यस मैम. या आई थिंक शी म्यूटेड हर्सेल्फ। आस्क हर टू अनम्यूट। She is not muted. She's her video as well as audio is enabled, but I think some network issue at her side. मेबी मेबी। Yeah. Okay. So let me introduce about Rajashri Tai. She is the say hello. Are you there, ma'am? Rajashri ma'am. So she is the best living example that we can say for the gender equality. She is the daughter of Honorable Shri Krishna Raju Begde, and she is even the member for this NCR, that is trustee member. Hello, Rajashri, are you there? I think she is having some network issue. I think she is having some network issue. So till the time Rajashri Tai will address us, let me give you the brief introduction about today's guest also. We are very much honored, Kajal ma'am, to have you here. So all the participants, I'm very much happy to introduce you to our today's guest, today's speaker, Miss Kajal Prakash Rajvaidya. She's done her diploma as well as engineering and master's in electronics and telecommunication. She's the founder of Kids Tech Learning Center, CEO and founder since 2015. She is currently working research activities in the field of STEM and robotics. She is the national champion for VEX IQ Championship, that is International Robotics Competition. She is the winner of Startup India Agriculture Innovation at 2018. She is a national mentor for Atal Tinkering Lab, recipient of India Leadership Award at 2019, recipient of SAKAL Excellence Award. She is the first Lego League India West Championship winner. And apart from that, she is currently been awarded with Youth Inspiration Award 2020 by Purva Yuva Forum. So she is the perfect one to address all of us on this big leap and corporate opportunities. Kajal ma'am, I request you to please start with your session. As and when Rajashri ma'am will join, she will address us. Hello. Thank you so much. Yeah, thanks, ma'am. I already made you host, so you may share the screen and start with the session, ma'am. Yeah, thank you so much. So, hello everyone. Am I audible? Yes. Yeah. Yes, ma'am. Yes. Thank you so much. So, how are you? सब लोग कैसे हैं? होप यू ऑल आर ग्रेट एंड सेफ एट योर होम. सब लोग सेफ है और ग्रेट है, काम कर रहे हैं, राइट? ये जो सेशन है ये इंटरेक्टिव होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है. तो सब लोग जिन्हें भी कुछ भी अगर आवाज नहीं आती है, कोई भी प्रॉब्लम है, प्लीज मुझे बताइए. सो As introduced, I am Kajal Rajvaidya, CEO and founder at KITS, and I welcome all of you on the behalf of KITS in this today's webinar on big leap and corporate opportunities for women.
So I think it will be enough if I opt to call you Sakhis. All the girls, all the ladies present here. Kya main aap logo ko Sakhi bula sakti hu? Yes. Sure, ma'am. Yes. So thank you so much. So my dear Sakhis. Yes, surely, ma'am. Surely. Yeah. So my dear Sakhis, please allow me to share my screen. Now I am sharing the screen. Yeah. Thank you. Just give me a second. Kajal ma'am? Yes, ma'am. Yeah, please ma'am. We'll first listen to Rajeshri ma'am and then we'll start with your session. Yeah, no issues. Yes. Till the time, I'll share the screen. Yes, thank you ma'am. Yes, Rajeshri ma'am. Yeah. Hello? Yes, ma'am. Yeah. Good afternoon, everyone. Good afternoon, ma'am. Can you hear me? Yes, ma'am. Can you hear me? Yeah. Yes, ma'am. I think again, video is not starting. We have some network issues over here. Yeah. Yes. Good afternoon, all ladies and all the staff. I would like to congratulate you for your venture. It's really very good for women empowerment. And please go ahead with your session because I have some network issues over here. I think I can't speak properly. Okay. Can you hear me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. We are able to hear you. Yes. Surely, I would really happy to see your new venture, and please continue with it. And it's really good for the ladies and the staff of Nutan Maharashtra Polytechnic, and Hello. Yeah, ma'am. You please make your video off. So hello. Your audio will be hello. Off good that we can listen you. Hello. Yes, ma'am. Yeah, I think she is having some network issue, but we are very much thank you, ma'am. That hello. Yeah, hello. Yeah. So we are very much thankful to Rajeshri ma'am. She has started to her speech, but due to network issue, she couldn't continue. So I request Kajal ma'am, you please continue with your session. Start with your session. Yes. Thank you so much. So, all my dear Sakhis, hope I am audible once again and the screen is visible to you all. So, before we get into our today's topic, I wish to make some sincere announcements, which I feel it necessary as looking to the topic. Sakhis, for me, it may not be possible to mention each and every detail about the subject, but I will look into this with great care that this webinar can make you opinionful in knowing the culture of corporate world. It may do happen that most of the things might be known to you, but I will try to get you inside of the details based on my experience with corporate culture. And this is because no one can have same experience as what I have experienced. But more or less, any one of us has to go through some likewise experiences, and this is for sure. हो सकता है कि मैं जो भी बताऊंगी वो आपने इसके पहले भी सुना हो, लेकिन मैं जो भी शेयर करूंगी वो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है. सो बिफोर स्टार्टिंग एनीथिंग, एट माय अटरमोस्ट अर्ज, आई सिंसियरली रिकॉग्नाइज द प्रेजेंस ऑफ ऑल द डिलाइटफुल ऑर्गेनाइजर्स ऑफ दिस वेबिनार हु टुक एफर्ट्स इन ब्रिंगिंग दिस वेबिनार टू योर एक्सपीरियंस. सो थैंक यू मस्के मैम, एंड स्पेशल थैंक्स टू अपर्णा मैम फॉर इन्वाइटिंग मी टू कंडक्ट दिस सेशन. So, all my dear Sakhis, let's move on to today's webinar. So, today's agenda for webinar is as follows. So,
So first I will be going to explain you about what is corporate world, the difference between formal business model and corporate world, what is corporate job, threats and challenges for women in corporate world, what is the success mantra for Indian women in business, what technical skills are required in corporate world, what not to do as a boss, model business opportunities for women, and conclusion. So let's start with our first slide. What is corporate world? Corporate world means relating to large companies, industries, or organization, an association endowed by law with the rights and liabilities of an individual. So as looking to the definition, it seems to be quite clear that corporate world is all about big companies and big giants in industries which influences our society belief. And everything happen under these companies are governed by some or other kind of bylaws mentioned in their proceedings. मतलब हर बड़ी कंपनी जिसका कामकाज decided rules और regulation के हिसाब से चलता है, उन्हें हम कह सकते हैं कि ये एक corporate company है, एक बड़ी industry है. And according to this, let's look into more detail about formal business model to that of corporate culture. सखी, जहां तक काम करने वाले लोगों का संबंध है, सारी ही इंडस्ट्रीज या लेबर इंटेंस होती है, ये हमें पता ही है. बट इन रियलिटी इफ वी स्पीक अबाउट फॉर्मल बिजनेस मॉडल एंड कॉर्पोरेट वर्ल्ड इज बोथ आर टू डिफरेंट थिंग्स. लेट्स सी द डिफरेंस बिटवीन दीज टू थिंग्स मॉडल ऑन अपकमिंग स्लाइड. तो यहाँ पर हम लोग दो अलग अलग बिजनेस मॉडल देख सकते हैं, जहां पर आपको कॉर्पोरेट वर्ल्ड और सिंपल बिजनेस एंटिटी का फर्क समझ में आएगा. मोस्ट ऑफ यू माइट हैव एवर विजिटेड टू चाय शॉप, चाय की जिसे हम बोलते हैं कि चाय की टपरी, बहुत लोगों ने देखी होगी, मतलब सबने ही देखी होगी, सबने देखी है. स्टेशन मस्ट बी इंटरैक्टिव. यस मैम, चाय की टपरी सबने देखा है. अब देखिए, देखा जाए तो वो भी एक अनऑर्गेनाइज्ड बिजनेस मॉडल ही है, लाइक रिलायंस ग्रुप, और दोनों भी केस में पैसों का लेन देन होता है. बट कैन यू फिगर आउट द डिफरेंस बिटवीन बोथ ऑफ देम? आप बता सकते हैं कि एक चाय की टपरी और रिलायंस इंडस्ट्रीज, इन दोनों में क्या फर्क हो सकता है? सो ये जो डिफरेंस है, यही हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं. आपको इमेजिन करना है कि जो फॉर्मल बिजनेस मॉडल है, इट्स लाइक चाय की टपरी या फिर कोई भी ऐसा होटल, कोई भी ऐसे काम जो इसमें आता है, और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आपको इमेजिन करना है रिलायंस इंडस्ट्रीज जैसी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज. सो फर्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करेंगे जो है, फॉर्मल बिजनेस मॉडल अनडिसिप्लिन्ड होता है. बिल्कुल हमें पता ही है, क्या उनके पास कोई ड्रेस कोड होता है या फिर कोई टाइमिंग वगैरह डिसाइड होता है? कोई प्रोटोकॉल नहीं होता है. लेकिन कॉर्पोरेट वर्ल्ड में या फिर रिलायंस ग्रुप में प्रोटोकॉल फॉलो किए जाते हैं, रूल्स होते हैं, ड्रेस कोड होता है, स्पेशल टाइमिंग होता है, टारगेट दिया हुआ रहता है, ये सारी बातें होती है. फॉर्मल बिजनेस मॉडल नॉन स्ट्रक्चर ओरिएंटेड होता है, इसका कोई भी स्ट्रक्चर नहीं है, ये कहीं भी कभी भी कैसे भी शुरू किया जा सकता है. लेकिन हमारा जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड है, उसमें जितनी भी कंपनीज आती है वो सब स्ट्रक्चर्ड रहती है, सब कुछ डिसाइडेड रहता है. फॉर्मल बिजनेस मॉडल जो है वो इकोनॉमी बेस्ड है. अब ये क्यों? वैसे देखा जाए तो दोनों भी इकोनॉमी बेस्ड है, लेकिन फॉर्मल बिजनेस मॉडल इकोनॉमी बेस्ड क्यों कहा है? क्योंकि आपने कभी देखा कि किसी को इंटरेस्ट है, अंदर से इच्छा है, इसलिए उसने टपरी खोली चाय की? ऐसा कभी हुआ है कि चलो चलो अब तो मेरी इच्छा हो रही है, चलिए चाय की टपरी खोल लेते हैं और ये एक बहुत अच्छा बिजनेस हो सकता है? नहीं. कोई भी चाय की टपरी या ऐसा बिजनेस तभी स्टार्ट करता है जब उसको जरूरत है पैसों की. Am I sound in sense? वही कॉर्पोरेट वर्ल्ड में टारगेट बेस्ड होता है. मतलब इकोनॉमी तो है ही, लेकिन उन्होंने कुछ प्रोटोकॉल डिसाइड किए हैं, कुछ टारगेट है जिसके बेसिस पर कॉर्पोरेट वर्ल्ड की कंपनीज चलती है. फॉर्मल बिजनेस मॉडल जो है वो अनबैलेंस्ड स्कोप ऑफ वर्क होता है उसमें. मतलब कोई डिसाइडेड नहीं होता है, कितना भी काम हो सकता है, कभी भी कर सकते हैं. मतलब आज अगर दो लोग आए टपरी के ऊपर तो हो सकता है कि कल 100 लोग आ जाए, कुछ भी डिसाइडेड नहीं है. लेकिन कॉर्पोरेट वर्ल्ड में सब कुछ बैलेंस्ड होता है, डिसाइडेड होता है, पता किया रहता है कि क्या है और क्या नहीं. फॉर्मल बिजनेस मॉडल जो है, नो रोल मॉडल टू फॉलो. चाय
के टपरी वाला किसे फॉलो करेगा, लेकिन वही कॉर्पोरेट वर्ल्ड में देर आर सो मेनी रोल मॉडल्स हुम वी कैन फॉलो. उनको फॉलो किया जैसे जैसे अभी हमारे इंडिया में देखा जाए तो रतन टाटा है, बिल गेट्स है, जो भी बड़े बड़े रोल मॉडल्स हैं उनको फॉलो किया जाता है और उन्होंने जो भी काम किए हैं उनको फॉलो करके ही उसके हिसाब से हम सीखते हैं, उनके एक्सपीरियंस से हम सीखते हैं. फॉर्मल बिजनेस मॉडल जो है वो लेबर इंटेंस है, मतलब चाय की शॉप पर काम करने वाला कभी पिंटू, बालू, श्याम एंड ऑफकोर्स छोटू, विच इज वन ऑफ द मोस्ट कॉमन नेम टू सी. बट इन कॉर्पोरेट वर्ल्ड वी सी वी हैव डेडिकेटेड पीपल परफॉर्मिंग वेरी स्पेसिफिक वर्क असाइन टू देम. वही दूसरी जगह पे चाय वाले दुकान के ऊपर काम करने वाला छोटू कैन बी सीन एज डूइंग लॉट्स ऑफ वर्क. ये आपने देखा भी होगा कॉर्पोरेट वर्ल्ड में अगर कुछ भी चाहिए तो उसमें अगर किसी को असाइन किया जा रहा है, हायर किया जा रहा है, तो वहां पे स्किल्स देखे जाते हैं, ना कि सिर्फ कोई भी आएगा और कोई भी कुछ भी काम करके जाएगा. सेम उसी की वजह से जो फॉर्मल बिजनेस मॉडल है वो अनफोकस्ड होता है और कॉर्पोरेट वर्ल्ड फोकस्ड होता है. So these are few differences which are closely look up on both these business models. There may be few more, but these points clearly differentiate between both working models. So हो सकता है कि अभी आप इस ये सब देखने के बाद आप सबको लगने लगे कि मैं भी corporate world में जानी चाहिए, मुझे भी लगता है कि corporate world कैसा है, किस तरह से वहां पे job मिलते हैं. तो चलिए अभी जानते हैं कि corporate job क्या है. What is corporate job? When people refer to a corporate job, they usually mean a job where the employer is a business enterprise with a multi-tier management structure. ये मैंने color में किया है multi-tier. As contrast with government job, being self-employed or working in the job in a small business where you report directly to the owner. It is a protocol originated business model, means you have to report your next immediate boss. यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि corporate job employee directly to the employer से नहीं मिल सकता है. Like if अगर Reliance का चौकीदार को कोई problem हो जाता है तो he cannot go directly to Mukesh Ambani to talk about his problems. All process has to undergo some or other kind of protocol जो follow करने ही पड़ते हैं. अगर आपको कॉर्पोरेट वर्ल्ड के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप एक फिल्म है कॉर्पोरेट, आप वो देख सकते हैं जो बिपाशा बासु भी है उसमें, उसमें आपको बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी. तो कॉर्पोरेट वर्ल्ड अगर आपके सामने आप लाते हैं या फिर कॉर्पोरेट में जाके आपको जॉब करना है तो आप एक ये इसमें जो मेन पॉइंट है जो हम उसे दर्शा सकते हैं कि थ्री टायर मतलब मल्टी टीयर है, हायरार्की होती है बहुत सारी. ऐसी जो कंपनीज होती है हम उससे बोल सकते हैं कि वो कॉर्पोरेट कंपनीज है. सो अब देखिए कि हम नेक्स्ट स्लाइड पे जाते हैं. अब आपको कॉर्पोरेट में जॉब करना है, लेकिन अगर आपको कॉर्पोरेट में जॉब करना है तो हम आप डायरेक्टली नहीं जा सकते. देर आर लॉट्स ऑफ थ्रेट्स एंड चैलेंजेस फॉर वुमन इन कॉर्पोरेट वर्ल्ड. देर इज नो डाउट दैट वुमन आर मेकिंग ग्रेट स्ट्राइड्स इन द बिजनेस वर्ल्ड. Studies show that women are better at taking calculated risks, less prone to overconfidence, more ambitious to climb up the corporate ladder, and are more successful at entrepreneurship. Yet they continue to encounter unique challenges at workplace every day. Now you might be surprised to see that before discussing about opportunities, why we are discussing about threats. This is for the very simple reason that before getting into corporate world, before getting into anything else, we have to discuss about SWOT analysis. What is strength, weakness, opportunities and threat of being corporate woman in practice. So certainly I can assure you that knowing this fact will be much more useful to take a big leap and crack the opportunity for all of you. So urban Indian woman, though literate, encounters several obstructions. जो पढ़ी लिखी महिलाएं नहीं है उनके लिए तो प्रॉब्लम्स है ही, लेकिन जो पढ़ी लिखी है उनके लिए भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स है. फर्स्ट चैलेंज ये है कि रिक्रूटमेंट एंड हायरिंग प्रैक्टिसेस
that create de facto entry barriers for women. मैं आपको जो भी डिस्कस कर रही हूँ, जो भी बता रही हूँ, आपको इमेजिन करना है कि हम ये ऑनलाइन नहीं ले रहे हैं, हम ये सामने बैठकर डिस्कस कर रहे हैं. देखिए, ये वास्तविक है. जब भी रिक्रूटमेंट या फिर हायरिंग होती है तो वहां पे कंपनीज में रूल्स ही ऐसे बनाए जाते हैं कि जो रूल्स फॉलो करना किसी भी विमेन के लिए थोड़े से डिफिकल्ट हो जाते हैं. जैसे टाइम कंस्ट्रेंट, मतलब लॉन्ग टाइम आपको वर्क करना पड़ेगा, नाइट शिफ्ट करनी पड़ेगी, उसके बाद फील्ड वर्क ज्यादा होगा. ये ऐसे प्रॉब्लम्स है कुछ जहाँ पे विमेन्स कम पड़ जाती है काम करने के लिए, क्योंकि उनको फैमिली भी संभालनी होती है और काम भी करना होता है. पैसे भी कमाने हैं लेकिन फैमिली भी संभालना है, खुद का जो एजुकेशन किया है उसे भी आगे बढ़ाना है. तो ये चैलेंज जो है ये बहुत बड़ा है कि आपको अगर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जाना है तो आप क्या आप उस फ्रेम में बैठ सकते हैं, क्या आप फील्ड वर्क कर सकते हैं, क्या आप नाइट शिफ्ट कर सकते हैं, क्या आप रेगुलर कंटिन्यूअस वर्क कर सकते हैं, क्या आप टारगेट बेस्ड वर्क कर सकते हैं, मतलब टारगेट दिया जाता है वो आपको कंप्लीट करना पड़ता है. तो ये आपको सोचना जरूरी है. नेक्स्ट, एस्पेक्ट्स ऑफ मेल ओरिएंटेड कॉर्पोरेट कल्चर दैट आर हॉस्टाइल टू वुमेन. ये समझा जाता है कि अभी हम देखते हैं कि मेल ओरिएंटेड सब कॉर्पोरेट कल्चर है, जो जैसे फील्ड वर्क करना है तो वो उसके लिए मेल्स इजीली जा सकते हैं. वही अगर विमेन की बात आए तो हमें लगे कि ये हमारे विरोध में जा रहा है, हमारे अपोज में जा रहा है. पैटर्नलिज्म, जो हम बोलते हैं कि पितृसत्ताक, हमारा इंडिया ही पितृसत्ताक है और इसकी वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स हमें सोच के रखने पड़ते हैं कि जो भी काम हमारे सामने आएगा वो इसी प्रकार आएगा कि ध्यान में रख के कि ये कोई मेल कर रहा है. तो ये बहुत बड़े चैलेंजेस है जो हमें फॉलो, हमें सॉल्व करने हैं, जो हमें ध्यान में रखने हैं. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, सेक्सुअल हरासमेंट. देखिए, आप इसे नहीं छोड़ सकते. ये कहीं पे, मैं ये नहीं बोलती हूं कि ये सब जगह होता ही है, लेकिन ये हो भी सकता है. और एज ए वीमेन हम बता सकते हैं कि हमारे ऊपर किसकी नजर किस तरह से है. आप जब से एक लड़की का जन्म होता है तब से उसे ये प्रॉब्लम फेस करने ही पड़ते हैं. अनगिनत नजरें उसके ऊपर पड़ती है जिसको उसे हटाकर आगे बढ़ना पड़ता है. तो ये प्रॉब्लम आपको दिमाग में रखना है कि ऐसा भी कभी भी हो सकता है हमारे साथ कि हमें इस चैलेंज को भी फॉलो करना पड़े या फिर हमें फेस करना पड़े. तो ऐसे वक्त क्या करना चाहिए या फिर किस तरह से डिसीजन लेने चाहिए, ये भी आपको सोच के रखने पड़ेंगे. डिफरेंट स्टैंडर्ड फॉर वुमेन एंड मेन, ये तो बहुत बार होता है. मतलब जैसे अगर कोई मीटिंग करनी है तो बहुत बार मेल के लिए ऐसा कहा जाए कि लेट्स हैव अ ड्रिंक, इस तरह से मेल को बोला जाए. लेकिन वही अगर विमेन के साथ करना है तो उनको बोला जाए कि कैन यू कम टू द होटल. देखिए, ये बहुत ही संजीदा बातें हैं और मैं ये समझ के आपसे आप शेयर कर रही हूँ कि आप मेरी सखी हैं, मेरी दोस्त हैं, मेरी फ्रेंड्स हैं, मेरी बहन हैं. तो यही समझ के ये सारी चीजें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ. नेक्स्ट पॉइंट इज डिस्पैरिटीज इन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ हाई क्वालिटी जॉब असाइनमेंट्स. ये बहुत बार होता है कि वुमेन को समझ लिया जाता है कि ये काम नहीं कर सकती, इनसे होगा ही नहीं, ये पहले ही समझ लिया जाता है. इसलिए अगर आपको कोई प्रमोशन देना हो तो वो वुमेन के लिए कम दिए जाते हैं ऐसी अपॉर्चुनिटीज और मेन के लिए ज्यादा दिए जाते हैं. ये भी एक चैलेंज है जिसे हमें फेस करना पड़ सकता है और सॉल्व करना पड़ सकता है. आई थिंक किसी का जो माइक है वो अनम्यूट है, तो आई रिक्वेस्ट प्लीज म्यूट योर माइक. Thank you. The next point is salary discrepancies based on one sex. ये होता है कि salary जो है वो भी, जैसे मैंने ऊपर बताया कि ladies जो है, women जो है वो कुछ काम नहीं कर सकती. मतलब कार भी चलानी हो ना तो बहुत सारे सवाल आ जाते हैं कि क्या एक women कार चला सकती है, तो फिर कंपनी कहाँ से चला लेगी. अरे उनको कोई बताइए कि जो women पूरा देश चला सकती है, पूरा घर चला सकती है, वो कुछ भी चला सकती है. लेकिन ऐसे वक्त में होता है कि हम उनकी मानसिकता नहीं बदल सकते, इसलिए बहुत जगह पे विमेन के लिए कम सैलरी है और मेल के लिए ज्यादा सैलरी है. नेक्स्ट एंड वेरी लास्ट बट नॉट लीस्ट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, फेलियर ऑफ कॉर्पोरेशन टू अकोमोडेट वर्क फैमिली इश्यूज.
वर्क फैमिली इश्यू इज द बिगेस्ट चैलेंज. हर महिला के लिए ये डिफिकल्ट हो जाता है कि काम और फैमिली को कैसे बैलेंस रखा जाए. स्पेशली ये मैरिड जो लेडीज होती है उनके साथ तो ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है. मैरिड लेडीज अगर ऐसे प्रॉब्लम फेस करती है तो उनकी कुछ कॉमन वजह हो सकती है, ऐसा मुझे लगता है. आप सोचिए, अगर आप बहुत सारे लेडीज जो मैरिड होंगी और नहीं भी होंगे, वो देखते होंगे आसपास कोई मैरिड लेडीज है, तो ये अगर वो प्रॉब्लम फेस कर रही है, उनको बताया जा रहा है कि आप काम मत करो, या फिर उनको रोका जा रहा है, फैमिली इश्यूज हो रहे हैं, तो बहुत बार ऐसा होता है कि अगर विमेन का मतलब वाइफ की जो इनकम है वो हस्बैंड की इनकम से अगर ज्यादा है तो तब भी ये प्रॉब्लम होता है, क्योंकि ईगोट हो जाता है सामने वाले का. ये प्रॉब्लम शायद किसी ने फेस की होगी और उसी की वजह से अगर उसमें और एक ज्यादा है कि हस्बैंड को वाइफ से पैसे मांगने पड़ रहे हैं तो वो बहुत ज्यादा दर्दनाक होता होगा. और ये बहुत बहुत लेडीज ने फेस भी किया होगा प्रॉब्लम. दूसरा जो पॉइंट मुझे लगता है वो ये है कि इंडियन इनसिक्योरिटी. लेडीज जब भी काम करती है तो उनको जेंट्स के साथ काम करना पड़ता है क्योंकि मेल ज्यादा है. ये फोटो आप देख रहे हैं, ये फोटो बहुत कुछ बताती है. यहाँ पे सब मेल है और वहां पे सिंगल सिर्फ बीच में एक लेडीज खड़ी है. यस, यही कॉर्पोरेट वर्ल्ड में है फिलहाल. बहुत सारे मेल काम कर रहे हैं, उसमें आप अकेली लेडीज को, या फिर जो मेरा एक्सपीरियंस मैं बता रही हूँ कि मैं एक कंपनी चला रही हूँ, मैं ओनर हूँ कंपनी की, लेकिन मेरी टीम में भी बहुत सारे बहुत ज्यादा मेल्स ही है, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट हो जाता है लेडीज को रोक के रखना, पकड़ के रखना. और ऐसे वक्त में हमारे जो घर वाले हैं उनको इनसिक्योरिटी फील हो सकती है, हस्बैंड को इनसिक्योरिटी फील हो सकती है कि ये किसके साथ जा रही है, लेट कब क्यों आ रही है, इतना किसके साथ बात करती है. चाहे वो कुछ भी करे लेकिन लेडीज के लिए ये बंधन जो होते हैं वो होते ही है. बहुत बार तो ऐसा भी होता है कि अगर बच्चे हैं और वो माँ की ज्यादा सुनते हैं, माँ की ज्यादा साइड लेते हैं, तब भी फादर्स को प्रॉब्लम हो जाती है. तो ये आप लोगों ने फेस किया होगा, तो उनको कौन बताए कि आप भी बच्चों से इस तरह से बात करिए कि बच्चे आपकी भी साइड ले कभी. नेक्स्ट, और एक प्रॉब्लम मुझे जो लगता है वो है ऑब्सेस्ड नेचर. बहुत बार घर में ऐसा होता है, मतलब सास ससुर हो, बच्चे हो, या फिर हस्बैंड हो, या फिर हम खुद भी, हम भी बहुत बार ऐसे बोलते हैं कि कोई चीज अगर थोड़ी सी भी इधर उधर हो जाती है तो हमारे घर वाले ऑब्सेस्ड हो जाते हैं. ये ऐसा नहीं होना चाहिए, ये यही पे होना चाहिए, रोटी गर्म क्यों नहीं है, सब्जी क्यों नहीं बनी है, लेट क्यों हो गया है, चाय क्यों नहीं बनी है, ये सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं. और उस वक्त आपके लिए बहुत डिफिकल्ट जाता है कि किस तरह से मैं बैलेंस रखू, मैं काम भी देखू, मैं घर भी देखू, बच्चों को भी देखू, इन सबको मैं किस तरह से मैनेज करूं. और ये जो प्रॉब्लम्स है ये सारी समस्या की वजह से बहुत बार हम टूट जाते हैं और हमारी स्ट्रेंथ ही हमें वीकनेस लगने लगती है. We women have, मतलब बहुत सारे हमारे आसपास ऐसी हमारी चीजें हैं, हमारा बिहेवियर इस तरीके से है कि वो हमारी स्ट्रेंथ होने के बाद भी वीकनेस हो जाती है. We women have following types of behavioral aspects like loyalty, overcare, fear of society. हम बहुत इमोशनल होते हैं, rational implications होते हैं, और इन सब में मतलब देखा जाए तो ये हमारी स्ट्रेंथ है यार. लॉयल्टी, क्या ये गलत है लॉयल होना? नहीं, ये अच्छी बात है. मैं आपको बता दूं कि मेरी पूरी फैमिली में मैं अकेली लड़की हूं जिसने इंजीनियरिंग की है, और उसके बाद मैं अकेली लड़की हूं जिसने कंपनी स्टार्ट की, खुद का बिजनेस स्टार्ट किया है. तो इसकी वजह से मैं जो भी काम करती हूँ, बहुत बार ऐसे केसेस मेरे साथ हुए हैं कि जो क्लाइंट्स होते हैं उनके, वो मुझसे डायरेक्टली बात नहीं कर सकते क्योंकि उनको ऐसी कुछ बात करनी होती है जो पैसे से रिलेटेड हो, और मैं मेरी कंपनी में कोई भी ऐसा काम अफोर्ड ही नहीं कर सकती जिसकी वजह से कुछ गलत हो. तो बहुत बार ऐसा होता है कि क्लाइंट मुझसे बात ना करते हुए मेरे जो कोवर्कर्स है, जो मेल है, उनसे बात करते हैं. क्यों? क्योंकि वो डायरेक्टली अगर उनको कुछ लेन देन की बात करनी है तो मुझसे कर नहीं सकते. लेकिन कितना भी कुछ भी हो, मैं इतनी फर्म हूं कि अगर मेरी कंपनी में कुछ भी गलत होता है तो वो गलत काम नहीं हो सकता, मतलब नहीं हो सकता.
अगर आपको कुछ चीज पसंद नहीं है तो वो आपको बोलते आने चाहिए। बहुत बार ऐसा हुआ है कि मुझे स्टूडेंट्स में ऑनलाइन हम ट्रेनिंग लेते हैं तो ऑनलाइन ट्रेनिंग लेने के लिए बहुत सारे ऐसे हमें कॉल आते हैं कि आप सर्टिफिकेट दे दीजिए, हम सीखेंगे नहीं बस सर्टिफिकेट ले लेंगे और उसकी हम आपको फीस पेड कर देंगे। मुझे तो वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नहीं, मेरी कंपनी स्टार्ट करने का एम क्या था कि स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल एजुकेशन मिलना चाहिए, जो गैप है इंडस्ट्री और इंस्टीट्यूशन में वो गैप ब्रिज होनी चाहिए। और अगर मैं ही वो जिस मोटो के लिए मैंने कंपनी स्टार्ट की थी, जिस मोटो के लिए मैंने ये इंस्टीट्यूशन खड़ा किया था, वो अगर मैं खुद ही भूल जाऊं तो फिर मैं आगे नहीं बढ़ सकती। होता है मुझे उसमें बहुत नुकसान होता है, बहुत इतने सारे मेरे नुकसान हुए हैं कि मेरे हाथ में आया हुआ काम मेरे हाथ से निकल गया, लेकिन मैंने वो होने दिया, क्योंकि ये अगर हमें कुछ भी काम लॉन्ग टर्म करना है तो आपको लॉयल रहना ही पड़ेगा। छोटी छोटी शॉर्ट टर्म्स अगर आप बेनिफिट देखते बैठेंगे तो आप लॉन्ग टर्म नहीं कर सकते। ऐसे वक्त में मुझे लगता है कि मेरी लॉयल्टी, ये जो मेरी स्ट्रेंथ है, ये मेरी वीकनेस बन गई है, लेकिन मैं स्टिल उसके ऊपर फर्म रहती हूँ। और आपको भी वही करना है, ओवर केयर होती है लेडीज में, होती है बहुत चिंता, बहुत टेंशन, हर चीज का टेंशन होता है हमारे दिमाग में, कंटिन्यूस टेंशन शुरू रहता है। फिर वो हम हो, हमारी मम्मी हो, हमारी फ्रेंड्स हो, बहन हो, टीचर्स हो, कोई भी हो, अब हम चिंता करते हैं तो ये अच्छी बात है, क्योंकि हम जब चिंता करते हैं, जब हम केयर करते हैं, तभी हम उसके ऊपर सॉल्यूशन निकाल पाते हैं। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि उसके उस ओवर केयर की वजह से हमारी हेल्थ के ऊपर प्रॉब्लम होते जाते हैं, हेल्थ के इश्यू हो जाते हैं, क्योंकि हम ज्यादा सोचते हैं। मतलब ये हमारी स्ट्रेंथ है फिर भी हमारी वीकनेस बन जाती है। तो मैं आपसे कहती हूँ कि बिल्कुल केयर करिए, लेकिन ओवर मत करिए, क्योंकि खुद के ऊपर नहीं आना चाहिए। खुद की हेल्थ सबसे ज्यादा जरूरी है। फियर ऑफ सोसाइटी, ये तो मतलब गांठ बांध लीजिए, सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। मैं भी जैसा मैंने बताया कि मेरी पूरी फैमिली में मैं अकेली हूँ जिसने कंपनी स्टार्ट की, और हमारी फीमेल डोमिनेंट कंपनी है जो चलाई जाती है, फीमेल की वजह से सारे रूल्स मेरे डिसाइड किए गए हैं। तो ऐसे वक्त में मुझे बहुत बार लेट आना पड़ता है। जब मैंने इंजीनियरिंग की थी तो मेरे रिलेटिव्स, मेरे नेबर्स, मेरी बहुत फ्रेंड्स, उन लोगों ने मुझे, मेरे पेरेंट्स को इतना रोका कि आप एक लड़की को क्यों भेज रहे हो, क्यों उसको इतना काम करने दे रहे हो, शादी करवा दो जल्दी जल्दी। लेकिन नहीं, मेरे पेरेंट्स को मुझ पर भरोसा था और मुझ पर अपने आप को। तो इस भरोसे की वजह से ही आज मैं यहां तक हूं। अगर मैं तभी सोच लेती थी कि लोगों ने ये बोला था, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, अगर मैं डर जाती थी तो आज यहाँ पे नहीं होती थी। तो आपको फियर ऑफ सोसाइटी, इससे थोड़ा दूर रहना है। ये हमारी स्ट्रेंथ है कि हम लोगों की तरफ ध्यान नहीं देते, या फिर हम लोगों की बहुत ज्यादा बहुत बार सुन लेते हैं, तो यही हमारी वीकनेस बन सकती है। तो ये पॉइंट भी फॉलो करना जरूरी है। इमोशनल है यार, लेडीज में तो दिया है, भगवान ने दिया है, वो एक अच्छी एक गजब शक्ति है हमारे अंदर, और बहुत बार इसी की वजह से काम छूट जाते हैं। मतलब अगर कोई काम नहीं होता है तो ऐसा बोला जाता है कि यार ये तो कभी भी देखो रोती रहती है, या आपके साथ भी होता होगा कि छोटी छोटी बातों की वजह से रोना आता होगा आपको, किसी के ऊपर भी बहुत ज्यादा दया आती होगी। तो ये जो है ये अच्छी बात है, लेकिन हर बार अच्छी नहीं है। इसी की वजह से लोग हमें ग्रांटेड पकड़ना शुरू कर देते हैं कि ये तो रोत्रु है, इससे कुछ नहीं होने वाला। और इसी की वजह से जो मैंने बोला ना, डिस्पैरिटीज होती है मेल और फीमेल में, वो इसी की वजह से कि लड़कियां हमेशा रोती रहती है, इसकी वजह से उनसे कुछ भी काम नहीं हो सकता। ये पॉइंट हमारे ऊपर ऐसे स्टैम्प है जो हमें उखाड़ के फेंकना है कि हम भी स्ट्रांग है, हम भी कुछ भी कर सकते हैं। रैशनल इम्प्लीकेशन, डिसाइडेड मतलब बिलीव्स है। अगर समझो, अगर आपको कहीं पे आप काम पे जा रहे हो और आपको लेट हुआ, और आपने ऐसा बताया कि मुझे खाना बनाना पड़ा जिसकी वजह से मुझे लेट हुआ, तो आपको उसके ऊपर बहुत डांटा जाएगा कि, और वही अगर मेल लेट जाए और उसे अगर वो अगर बोले कि आज मैं लेट उठा इसलिए मुझे लेट हुआ, तो दोनों भी प्रॉब्लम में विमेन को बहुत बार बहुत ज्यादा सुनना पड़ता है। और कुछ बिलीव्स है कि तूने मतलब लड़की का जब भी जन्म होता है तो बताया जाता है कि कैसे चलना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, कैसे उठना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ये जो बिना फालतू के इम्प्लीकेशंस है वो एक लेडीज के ऊपर लगाए जाते हैं, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं। तो ये जो है
ये आपको छोड़ना है और इसी से आपको आगे बढ़ना है, और ये हमारे कमजोर होने की वजह से ही, इसी की वजह से फीमेल और मेल में जो प्रोफेशन है उसमें बहुत ज्यादा गैप है। आप यहाँ पे ये चार्ट में आप देख सकते हैं कि मैंने कुछ पॉइंट के ऊपर स्टडी की है और स्टडी के हिसाब से निकाला है कि फीमेल और मेल किस परसेंटेज में वर्क करते हैं। फुल टाइम वर्क, जहां पे भी फुल टाइम वर्क है, फुल टाइम ड्यूटीज है, आप देख सकते हैं मैंने 100% में डिवाइड किया है मेल और फीमेल को यहाँ पे। तो जो मेल है वो 60% करते हैं और फीमेल ओनली 40%। पार्ट टाइम जॉब, क्योंकि लेडीज पार्ट टाइम जॉब ही अफोर्ड कर सकती है, क्योंकि वो नहीं एक्सक्यूजेस दे सकते कि मुझे बच्चे, मैं नहीं संभालूंगी बच्चे, मैं नहीं घर के काम करूंगी, वो एक्सक्यूजेस नहीं दे सकती, उसको करना ही है। इसलिए आप देख सकते हैं कि फीमेल पार्ट टाइम जॉब में ज्यादा है मेल से ज्यादा। सेल्फ एम्प्लॉयड, बहुत ही अनफॉर्चुनेट है कि खुद का बिजनेस स्टार्ट करने वाली लेडीज बहुत कम है, ओनली 25% जो लेडीज है वो सेल्फ एम्प्लॉयड है, और बाकी की सारी जो है वो 75% सेल्फ एम्प्लॉयड मेल्स है, हाउस मेकर्स। ये तो मैंने 2% बहुत सोच समझ के निकाला है कि इंडिया में हो गए यार 2% कोई तो मेल होंगे जो घर संभालते होंगे, मैंने हाउस वाइफ नहीं लिखा है, मैंने हाउस मेकर लिखा है, क्योंकि घर संभालना ये कोई छोटी बात नहीं है, बहुत दिक्कत होती है घर संभालने के लिए, हर कोई नहीं संभाल सकता। तो सैल्यूट है उन हाउस मेकर्स को इस मन से कि जो बहुत ही अच्छे से अपना खुद का घर बना रही है, संभाल रही है। तो 98% वीमेन्स है जो हाउस मेकर्स है, ओनली 2% मेल्स होंगे भी या नहीं भी होंगे जो घर संभालते होंगे। पॉलिटिक्स, कितना भी बताया जाए कि 33% जो मेल्स है, फीमेल्स है, उनके लिए पॉलिटिक्स में अपॉर्चुनिटीज है, लेकिन बहुत बार आपने भी देखा है कि मेल जो है वो खुद ही फीमेल्स को बताते हैं कि किस तरह से काम करना है। इसलिए 85% मेल्स पॉलिटिक्स में है। गवर्नमेंट जॉब में 30% है, जो कि बहुत अच्छी बात नहीं है। आर्टिस्ट, रिकॉग्नाइज्ड आर्टिस्ट, उनमें 30% आप निकालिए ना, कितने भी आर्टिस्ट हो उनमें आप निकालिए कि उसमें 30% ओनली लेडीज है और 70% मेल। और स्पोर्ट्स में 25% फीमेल्स है और 75% मेल, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो आशा करती हूँ कि ये जो चार्ट है वो आपको समझ में आया है, और इसमें मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी कि जो कि इसमें दिया गया है कि बहुत ज्यादा बहुत कुछ मेल कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे ये तो नहीं है ना कि हम यहाँ हर स्कोप नहीं है। फुल टाइम में हमारे लिए 60% स्कोप है, पार्ट टाइम में 30% स्कोप है, सेल्फ एम्प्लॉयड में 75% स्कोप है हमारे लिए, मतलब हम अभी भी वो जगह ले सकते हैं। जितने भी मेल बचे हैं उनके लिए तो भी कम अभी स्कोप है, लेकिन फीमेल्स के लिए बहुत बड़ा स्कोप है, बहुत अपॉर्चुनिटीज है जो आप ले सकते हैं और उसके ऊपर आप जा सकते हैं। तो इसको एक अपॉर्चुनिटी समझिए, इसको एक अच्छी बात समझिए, और आप इस तरह से समझिए कि आप किस तरह से ये सारी जो आपकी कमजोरियां हैं उनको साइड में रख के इसमें आगे जा सकती है। क्योंकि देखिए फॉर्च्यून 500 कंपनीज है, जिसमें फिलहाल सिर्फ 26 कंपनीज ऐसी है जिनकी सीईओ विमेन है, जो बिल्कुल भी अभी अच्छी बात नहीं है, लेकिन हमारे लिए स्कोप बहुत है। 500 में से अभी 26 ही है, लेकिन मतलब आप जितने भी है, हो सकता है कि कल मैं देखूं कि हर एक लेडीज एक एक कंपनी की सीईओ हो, या फिर वो खुद की कंपनी स्टार्ट कर रही हो, वो उसकी फाउंडर हो, डायरेक्टर हो, चेयरमैन हो। तो ये बहुत अच्छी बात है आप सबके लिए जो आप कर सकते हैं, और इसी के लिए कुछ सक्सेस मंत्राज है। अगर आपको ये सब करना है तो क्या मंत्रा है जो आप अगर फॉलो करेंगे तो आप इस बिजनेस में या फिर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में टिक सकते हैं। तो सबसे बड़ा, सबसे फर्स्ट वो है कॉन्फिडेंस, फियरलेसनेस एंड एबिलिटी टू कंटिन्यू इम्प्रोवाइजेशन, एबिलिटी टू इम्प्रोवाइज। जब तक आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है तब तक आप कुछ नहीं कर सकते।
आप फुल ऑफ कॉन्फिडेंस होनी चाहिए, और कॉन्फिडेंस तभी आता है जब आपके पास नॉलेज होता है, बिकॉज नॉलेज गिव्स यू कॉन्फिडेंस. तो डरिए मत, आगे बढ़िए. अगर आपके पास कोई भी स्किल है, अगर आपको लगता है कि आप कुछ भी कर सकते हैं, तो यहां से इस मन से मैं आपको बताती हूँ कि ये काजल राजवेद्य आपके लिए है, आपकी फ्रेंड है, आपकी सखी है. अगर आपको लगता है कि आपको आगे बढ़ना है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, आपको कुछ करना है तो, और कुछ भी आपको गाइडेंस चाहिए, तो मैं आपको यहाँ से बताती हूँ, ये प्रॉमिस देती हूँ कि आपकी हर किसी भी प्रॉब्लम के लिए, किसी भी चीज से रिलेटेड हो, आपके फैमिली इशू हो या कुछ भी, अगर आप में जिद है तो मैं आपको जरूर हेल्प करूंगी. ऑल दिस इज नेसेसरी नो डाउट, बट सब्जेक्ट ओरिएंटेड अंडरस्टैंडिंग इज ऑल्सो की टू सक्सेस. ये सब होना है, मैंने जैसे बताया कि कॉन्फिडेंस तभी आएगा जब आपके पास नॉलेज होगा, और नॉलेज आपके पास तभी आएगा जब किसी भी सब्जेक्ट के बारे में आप स्टडी करेंगे. कोई भी सब्जेक्ट हो, अगर आप इंजीनियरिंग कर रहे हो तो उससे रिलेटेड आपको जो भी सब्जेक्ट पसंद है आप उसकी स्टडी करिए, और उससे रिलेटेड अगर आप काम करते हैं तो कोई आपको रोक नहीं सकता कि आपको जहां पे स्किल ओरिएंटेड इंडस्ट्री है वहां पे जाने से. यू शुड बी गुड लिसनर. देखिए बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम बोलते हैं तो वही बोलेंगे जो हमें पता है, लेकिन अगर हम कुछ सुनते हैं तो बहुत ऐसे चांसेस है कि आप वो सुने कि जो आपको बिल्कुल पता नहीं. तो आपको सुनते आना चाहिए. मैं भी जब मैंने कंपनी स्टार्ट की थी, मतलब मैं बताती हूँ 2014 में मैंने मेरी इंजीनियरिंग कंप्लीट की श्रेयस कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग औरंगाबाद से, और उसके बाद एमई करते करते ही, मतलब 2015 में ही मैंने कंपनी स्टार्ट कर दी दूसरे ही साल. उसकी एक लंबी स्टोरी है, कभी अगर समय मिला तो मैं आपको बिल्कुल बताऊंगी कि क्या मेरी स्टोरी है. तो मैं तब भी इंजीनियरिंग की स्टूडेंट थी, पहले पहले कुछ नहीं सुनती थी, मुझे किसी का सुनना पसंद नहीं था, लेकिन धीरे धीरे ये पता चलने लगा कि जब आप कई बार सुनते नहीं हो तो आप बहुत सारी चीजें छोड़ देते हो, मिस कर देते हो. इसलिए आपको सुनते आना चाहिए. द नेक्स्ट पॉइंट इज कैपेबिलिटी टू अप्लाई हाई पावर इमरजेंसी ब्रेक एज एन व्हेन नीडेड. लेडीज, विमेन के पास एक सिक्स सेंस होता है, ऐसे बोलते हैं, हमें समझ में आ जाता है कि कौन इंसान या फिर कोई पर्सन किस सोच से, किस नजर से, क्या दिमाग में रख के हमसे बात कर रहा है, ये हमें समझ में आ जाता है, और इसी का हमें बेनिफिट उठाना है. अगर आपको लगता है कि कोई चीज आपके साथ ठीक नहीं हो रही है या फिर ये आप कुछ नहीं कर सकते हो, तो आप वहां पे उसे आपको रोकते आना चाहिए. हर बार, बहुत बार ऐसा होता है कि आप नहीं नहीं बोल सकते, मतलब बहुत लोगों का यह प्रॉब्लम है कि अगर उसे कुछ भी कोई मांग लेता है या फिर कुछ भी पूछ लेता है तो वो उसे हाई कह देते हैं. तो आपको नहीं बोलते आना चाहिए, आपको इमरजेंसी ब्रेक लगाता आना चाहिए जब जरूरत है. कैपेसिटी टू स्टैंड अलोंग ट्रूथ, नॉट लाइक यस सर, नो सर, आई डोंट नो सर लाइक बिहेवियर. बिल्कुल, अगर आपको, आपका मन, आपकी अंतरात्मा कहती कि हमें सच के साथ रहना चाहिए, तो आप वही करिए. अगर आपको लॉन्ग टर्म करना है, शॉर्ट टर्म करना है, शॉर्ट टर्म में बेनिफिट कमाना है, तो आप कुछ भी कर सकते हैं, यस सर, नो सर वगैरह वगैरह आप कर सकते हैं. सामने वाले का सुनते जाइए, जो करना है करते जाइए. लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म करना है, देखिए मैं बताती हूँ कि एक दिन में पाई गई शोहरत भी एक ही दिन टिकती है, और अगर आप जिंदगी भर के लिए काम करते हैं तो आप जिंदगी भर के लिए खुशियां मनाएंगे, आप बेनिफिट पाएंगे. तो यही आपको करना है कि अगर आपको कुछ भी करना है तो ट्रूथ के साथ रहिए, लॉन्ग टर्म काम करिए. ग्रेट कम्युनिकेशन स्किल सॉल्व 70% ऑफ योर वर्क. यस, कम्युनिकेशन स्किल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वो ती मराठी मध्ये एक म्हण आहे बघा, की जो बोलतो त्याचे खडे सुद्धा विकले जातात, आणि जो बोलत नाही त्याला बोलता येत नाही त्याचे गहू सुद्धा विकले जात नाहीत. सो ये आपको ध्यान रखना है कि आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा होना चाहिए, और ये ओवर द पीरियड ऑफ, मतलब प्रैक्टिस से आता है, ये एकदम से कुछ भी नहीं आएगा, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, आपको सीखना पड़ेगा, तभी ये सारी चीजें आपको आएंगी. हाई डिग्री ऑफ स्टेबिलिटी जस्टिफाइड एंड कन्फर्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है. आपको जस्टिफिकेशन देता आना चाहिए, मतलब अगर आप फ्रीलांसर हो या फिर आप कोई भी काम कर रहे हो और आपको क्लाइंट ने कुछ काम दिया है, तो आपको बताते आना चाहिए कि कितने समय में ये काम हो सकता है, और अगर मुझे इतना समय लग रहा है तो वो क्यों लग रहा है. और ये तभी आप बोल सकते हो जब आपके पास उस चीज का नॉलेज हो या फिर एक्सपीरियंस हो.
शुरुआत में ऐसा नहीं होगा, आप जस्टिफाइड आंसर नहीं दे पाएंगे, लेकिन जब जब जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे, जैसे जैसे आप एक्सपीरियंस करेंगे, वैसे वैसे आप जस्टिफाइड आंसर दे पाएंगे. एंड पुट योर सेल्फ इन सच अपेरल दैट यू आर द बेस्ट एट दैट वर्क, मीन्स देयर आफ्टर नो वन कैन डू बेटर देन यू. आपको कोई भी काम करना है तो इस तरीके से करना है कि वो काम आप ही बेटर कर सकते हो, आपसे बेटर कोई नहीं कर सकता. मतलब अगर जैसे मैं आपको बताती हूँ कि अगर ट्रेनिंग देना है या फिर कोई भी मशीन को सर्विसिंग करवानी है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना है, तो मैं बहुत प्राउडली कह सकती हूँ कि अभी पूरी इंडिया में हमें इस तरह से कॉल आते हैं कि सिर्फ KITS ही ये सब कर सकता है, बाकी कोई नहीं कर सकता, क्योंकि मैं इस चीज को फॉलो करती हूँ. अगर आपको अच्छा लगे तो बोलिएगा, या तो मैं कुछ जानती नहीं, और अगर मैं कुछ जानती हूँ तो वो मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता. अगर ये सेंटेंस आप फॉलो करेंगे तो आप भी बेटर हो सकते हो. सो दीज आर सम बेसिक क्वालिटीज विच स्टैंड यू अपार्ट फ्रॉम मॉब, बट देयर इन प्रैक्टिस देयर आर सर्कमस्टेंशियल सिचुएशंस वेयर यू हैव टू यूज योर सोशल विजडम. बहुत बार बहुत प्रॉब्लम आपने शायद फेस भी किए होंगे जहां पे ये सारे सब कुछ जो बताया कि नहीं काम में आएगा, तब आपका एक्सपीरियंस काम में आएगा, आपका सामाजिक चातुर्य काम में आएगा. आपको इस तरीके से काम करना है कि आप बहुत कुछ अच्छा कर सके. जब तक आप कुछ चीजें एक्सपीरियंस नहीं करती तब तक आप कुछ डिसीजन नहीं ले पाएंगे. सो आपको ये भी ध्यान में रखना है, और ये सारी चीजें आपको ध्यान में रख के फॉलो करनी है. देखिए, बिना इसके अगर आप कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जाएंगे तो आपके लिए कुछ इस तरीके से हो सकता है, जो मैं एक शेर के तहत द्वारा बोलना चाहूंगी कि फूलों के रंगीन खुशबू में खोकर रंगीन सपने सजाना और बात है. फूलों के रंगीन खुशबू में खोकर रंगीन सपने सजाना और बात है, मगर आग बन करके फूलों की तरफ बढ़ाए हुए हाथ हमेशा कांटों में उलझते हैं. होप आपको ये समझ में, अगर समझ में आया है तो प्लीज वाह बोल दीजिए मुझे, ताकि समझ में आए कि यस आप लोग सुन रहे हैं, नहीं तो फिर मुझे ऐसा लगेगा कि मैं ही यहाँ पे अकेली बोल रही हूँ और कोई मुझे सुन ही नहीं रहा है. हेलो, वेरी नाइस मैम, बहुत अच्छा लगा. चलिए चलिए, थैंक यू सो मच. सो ये शेर इस तरीके से बोलता कहता है कि अगर आप आग बन करके कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जाते हैं, मतलब बिना सोचे समझे अगर कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जाते हैं, मैं आपको फिर से बोल रही हूँ कि बिपाशा बसु के कॉर्पोरेट वर्ल्ड, ये कॉर्पोरेट ये मूवी जरूर देखिए, अगर उसमें आप जाते हैं विदाउट एनी नॉलेज, कोई स्किल नहीं आपके पास, बिना सोचे समझे, तो आपके लिए ऐसा ही होगा जैसे आग बन करके फूलों की तरफ बढ़ाए हुए हाथ हमेशा कांटों में उलझते हैं. मतलब आप ऐसे किसी प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं जिसे हमें नहीं रिपीट करना है, लेकिन क्राइम पेट्रोल और सावधान इंडिया इन जैसे किस्से हो सकते हैं. तो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज कीप ऑल दिस थिंग्स इन माइंड एंड फॉलो ऑल दिस रूल्स एंड सक्सेस मंत्रास. अब मैं आपको बताऊंगी कि देखिए, बहुत सारे ऐसे कंपनीज है कि जो अभी बहुत चेंज हो रहा है, मतलब इतने सारे चैलेंजेस है, लेकिन कुछ ऐसे इंडस्ट्रीज है जहाँ पे रूल्स बन रहे हैं, जहाँ पे फ्लेक्सिबल शेड्यूल उनको अभी मिल रहा है, उसके बाद रिवॉर्ड प्रोग्राम हो रहे हैं, मतलब प्रोग्राम्स ऑफ रिवॉर्ड एंड रिकॉग्निशन. मतलब अभी मेल और फीमेल जेंडर के ऊपर नहीं डिसाइड किया जाता. बहुत सारे ऐसे कंपनीज है, मतलब हम सिर्फ निगेटिव साइड ही नहीं देखेंगे तो पॉजिटिव साइड भी हम देखने वाले है कि बहुत सारे ऐसे कंपनीज है जहाँ पे अभी आपको टारगेट दिया जाता है, और अगर कोई वो काम कंप्लीट करता है तो उसे रिवॉर्ड दिए जाते हैं, जिसकी वजह से विमेन और मेन दोनों भी एक ही प्लेन में रहते हैं. और अभी तो फैमिली लीव प्रोग्राम्स भी बहुत कंपनीज में दिए जा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, ये पॉजिटिव थिंक है जो हमारे लिए हो रही है. तो ये पॉजिटिव बात भी हमें रखनी है, क्योंकि हर कुछ निगेटिव नहीं है, सब कुछ अच्छा है अगर हमारी नजर हम वैसी रखे तो, हमारी सोच हम वैसी रखे तो. देखिए, अगर आपके पास कुछ नहीं है तो आपके पास प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है, लेकिन अगर आपके पास सॉल्यूशंस है तो आपके पास प्रॉब्लम ही नहीं है. तो इसीलिए सॉल्यूशंस आपके साथ रखिए और पॉजिटिव रहिए. अब
अगर आपको इस फील्ड में जाना है तो मैं आपको बताऊंगी कौन से ऐसे स्किल्स है जो आपके पास होने जरूरी है. कॉर्पोरेट वर्ल्ड लुकिंग फॉर फॉलोइंग टेक्निकल स्किल्स इन विमेन. अगर आपके पास इनमें से कोई भी स्किल्स है तो आपके लिए बिल्कुल जगह है. द फर्स्ट इज प्रोग्रामिंग स्किल्स. इफ यू आर गुड एट प्रोग्रामिंग एंड हैव इंटरेस्टेड इन मैचिंग अप विद योर ब्रेन एंड then good female programmer are first choice of industry. And similarly, you can see yourself engage with industry which are data driven with the help of artificial intelligence, data science, machine learning, and NLP developer like profiles. And adding to this, Android, iOS, and website development is also good job opportunities for you. Next is technical writing. Technical writing is a skill which shows how good you are. It is a representation of your knowledge to that of your execution. Like project report banana hai, service report banana hai, work report hai, analysis hai. Agar aap koi bhi company mein jaate ho, to ye sari matlab work report hai ya fir service report hai, ye banane bahut zaruri hote hai, bahut important hote hai. To wo kaam bhi ek women bahut acche se kar sakti hai. The third is a job specific attitude. देखिए, every industry goes through long development process and look forward to hire people with high degree of adaptability and should have abundant knowledge of recent trends in technology so that they could make optimum use of your potential. So ये आपको आना जरूरी है. The next point is how updated you are. By this point, I mean to say, whatever discipline you belong, like electrical, electronics, computer, mechanical, or any other branch, there is always room for top-in-class engineer. This is so because as we are searching for good job, employers are also in search of good employees. In simple words, हम बोल सकते हैं जहाँ mechanical engineer की जरूरत है वहाँ पे वही लगेंगे. दूसरे उसका कोई काम नहीं कर सकता. जहाँ पे electronics engineer की जरूरत है वहाँ पे electronics engineer ही लगेंगे. कोई किसी का काम नहीं कर सकता. इसीलिए दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव जॉब स्पेसिफिक एटीट्यूड. मींस योर बॉडी लैंग्वेज शुड स्पीक योर प्रोफेशन. सो ये जो है ये आपको आना जरूरी है. दोनों भी चीजें जरूरी है. नेक्स्ट इज कॉग्निटिव स्किल्स एंड टीम वर्क. कॉग्निटिव स्किल एंड टीम वर्क हेल्प एवरी इंडिविजुअल टू एक्सप्लोर द एंडलेस पॉसिबिलिटीज टू सॉल्व एनी प्रॉब्लम ऑन द बेसिस ऑफ हिज और हर रीजनिंग कैपेबिलिटी टू अंडरस्टैंड द वर्ल्ड अराउंड देम. सो आई रिक्वेस्ट ऑल माई सखीज टू गेट डेवलप दिस क्वालिटीज एज अर्ली एज पॉसिबल सो एज टू गेट डेवलप मोस्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स बिफोर हैंड. डोंट वेट टिल द टाइम टू गेटिंग इन्वॉल्व इन एनी प्रॉब्लम. कॉग्निटिव स्किल हेल्प यू टू डेवलप डायनामिज्म टू. तो ये आपको फॉलो करना. मैं आप सब लोगों को रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप बिल्कुल इसे फॉलो करिए. मॉडलिंग एंड सिमुलेशन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ द डिस्कशन. टेक्नोलॉजी हैज गिवन अस द फैसिलिटी टू गेट नो इंजीनियरिंग नो हाउ अबाउट मैकेनिक्स एंड सिस्टम विद द हेल्प ऑफ सिमुलेशन. जिसका मतलब है अगर हम कोई चीज डिजाइन कर रहे हैं और हम ये देखना चाहते हैं कि वो काम कैसे करेगा, क्या क्या पॉसिबल प्रॉब्लम आ सकते हैं, एट दैट प्लेस सिमुलेशन सॉफ्टवेयर और सिमुलेशन एड कैन बी प्रूव टू बी वेरी यूजफुल टूल. लाइकवाइज कंट्रोलर सिमुलेशन है, इलेक्ट्रिकल सिमुलेशन है, मैकेनिकल डिजाइन है एंड सिमुलेशन सॉफ्टवेयर है लाइक कटिया, ऑटोकॉड है, ऑटोकैड है सॉरी, फ्यूजन 360 है एंड इन्वायरमेंटल सिमुलेटर. सो लुकिंग टू द प्रेजेंट ट्रेंड वी हैव सिमुलेशन ऑप्शन अवेलेबल फॉर मोस्ट ऑफ द डिजाइन वर्क. So I put it to my kind request to all my sakhis from all the branches. Do keep your finger crossed to get know about advanced simulators used in their respective field. This will get you and your work great recognition. अगर इसमें से आपको कुछ भी आता है या कुछ भी करते हैं तो आपके लिए ये बहुत जरूरी है. आप अपने लिए बिल्कुल place देख सकते हैं. So looking to all the possible skills required in corporate world, ये सीखने की कहानी यही खत्म नहीं होती है. क्योंकि corporate world की philosophy ऐसे है जैसे ये दिल मांगे मोर. आप कुछ भी करो वो 9.5 आएगा.
मतलब 10 कभी नहीं मिलेगा. ऐसा होता है कि बॉस जो होते हैं वो अगर आप कुछ भी काम कर रहे हो तो वो आपको बोलेंगे कि ये 9.5 ये 10 नहीं है, कुछ तो वो छोड़ ही देते हैं. इसलिए मैं कहती हूँ कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में सर्वाइव करने के लिए ये सारे स्किल्स तो चाहिए ही, बट इसके साथ आप जिस कंपनी में अपने लिए जगह ढूंढ रहे हैं वहां के तौर तरीके भी बड़ी बारकाई से आना भी जरूरी है, विच आई कैन नॉट एक्सप्लेन यू इन डिटेल्स ड्यू टू टाइम कंस्ट्रेंट. बट जब आप कॉर्पोरेट रेस का हिस्सा बन जाओगे तब कुछ चीजें एक्सपीरियंस से भी सीख जाएंगे आप. बट उन सब बातों के बेस में यही सब बातें होंगी जो हम आज डिस्कस कर रहे हैं. इससे कुछ भी अलग नहीं हो सकता, बस आप सबके अनुभव अलग अलग हो सकते हैं, जिसके लिए मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग तैयार हो रही हो. और अगर आप अच्छी कॉर्पोरेट जॉब हासिल कर लेते हो या आप अभी भी जॉब कर रहे हो और बॉस हो या बॉस बनना चाहते हो या फिर बॉस बनने की कगार पे हो, तो देयर आर सम वेरी इंपॉर्टेंट रूल्स यू मस्ट फॉलो, विच इज व्हाट नॉट टू डू एज अ बॉस. यस, क्या करना है ये तो सब बताते हैं, मैं ये बताऊंगी कि क्या नहीं करना है, और ये वही बता सकता है जिसने ये सब एक्सपीरियंस किया हो. वॉट एवर आई एम शेयरिंग इज माई पर्सनल एक्सपीरियंस, सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज लिसन एवरी वर्ड विद ग्रेट इंटरेस्ट एंड कॉन्सेंट्रेशन. फर्स्ट पॉइंट इज डोंट लिव बिफोर यू थिंक. ये फ्रेज ऐसी थी कि थिंक बिफोर यू लिव, बट इसको मैंने उल्टा कर दिया. डोंट लिव बिफोर यू थिंक मतलब आप बिना सोचे समझे कोई भी डिसीजन ना ले अगर आप बॉस है तो. मैं सबसे पहले तो आपको यही बता दूं कि देखिए आप बॉस बनिए मत, लीडर बनिए, बी लीडर. क्योंकि जब आप लीडर बनते हो तो आपके कोवर्कर्स, आपके एम्प्लॉयज आपसे आपके रिस्पेक्ट करने लगते हैं. जब आप बॉस बनते हो तो आपके रिस्पेक्ट नहीं करते, बस आपको आपसे डरते हैं, इसलिए आपको आपका वो काम सुनते हैं आप जो बता रहे हो. इसलिए बी लीडर. और जो लीडर होते हैं वो कभी भी बिना सोचे समझे डिसीजन नहीं लेते. Everything is not your cup of tea. ये तो सबसे बड़ा पॉइंट है जो आपको सोचना है. देखिए हर चीज आप नहीं कर सकते. ये मैं मेरे एक्सपीरियंस से आपको बताती हूँ. जैसे मैंने बताया कि आफ्टर इंजीनियरिंग मैंने एक साल के बाद ही कंपनी स्टार्ट कर दी. तो KITS के बारे में थोड़ा सा आपको बताती हूँ कि वी आर एक्सेलेंट इन ऑल टाइप ऑफ रिसेंट टेक्नोलॉजीज. हम ट्रेनिंग में है, हम सर्विसेस में है, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में है, और ये तीनों हम एजुकेशन, बायोमेडिकल और एग्रीकल्चर, इन तीनों के सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं. मतलब हम टेक्नोलॉजी डेवलप भी करते हैं, उनके ऊपर ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं, और उसकी जो भी मशीनरीज है, जो भी कोई अगर कोई डिवाइस है तो उसको हम रेट्रोफिट, रिवर्स इंजीनियर या फिर सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं. ये सारी चीजें हम करते हैं. हम किस किस में ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं. हम रोबोटिक्स सिखाते हैं, हम AI सिखाते हैं, डेटा साइंस, मशीन लर्निंग, मशीन विजन, एम्बेडेड सिस्टम, VLC, उसके बाद PLC, स्काडा, इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन. स्कूल के स्टूडेंट से लेके PhD के स्टूडेंट्स तक हम सबको ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं. इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है आपके लिए ये भी होगा, इंटर्नशिप प्रोग्राम्स आपके लिए जरूरी होती है, आपके लिए इंजीनियरिंग के प्रोजेक्ट करने पड़ते हैं, वो सारे हम करते हैं. हम इंटर्नशिप सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, हम वो प्रोग्राम लेते हैं, और वो भी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में जो हमारे थ्रू जाती है. हमारी खुद की एग्रीकल्चर की मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है, KITS की खुद की ई व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग की इंडस्ट्री है. उसके बाद मैं बताते हुए बहुत खुश हूँ कि पुणे के ही जो हमारे सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी है उनके साथ हमारा कोलैबोरेशन है, जहाँ पे हम ये सारी चीजें डेवलप करवाते हैं. उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक स्किल काउंसिल ऑफ इंडिया, ये भी मतलब हमारे जो सर्टिफिकेट है वो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड होते हैं. तो ये सब कुछ हम प्रोवाइड करते हैं. तो क्या सब ये मैं अकेली कर लेती हूँ? जी नहीं, ये सब मैं अकेली नहीं करती. मेरे पास स्मार्ट स्टाफ है, मेरे पास ऐसी मेरी टीम है जो ये सारे काम कर सके, जो काम मैं उनसे करवा लेती हूँ. और ये स्किल आना बहुत जरूरी है. आप हर चीज नहीं कर सकते. सो एवरीथिंग इज नॉट योर कप ऑफ टी. आप देखिए कि किस में आप अच्छे हो. अगर आप बॉस हो तो डोंट ब्लेम योर कोवर्कर्स. देखिए अगर आप ब्लेम करेंगे सामने वालों को तो हो सकता है वो भी आपको ब्लेम करने लगे. इसलिए रिवॉर्ड और रिकॉग्निशन ये जो एक
फैसिलिटी है वो आप रन करिए, मतलब अगर कोई अच्छा काम करता है और अगर उससे आप रिवॉर्ड देते हो, अगर आप अभी जो मुझे सुन रहे हैं बहुत सारे टीचर्स है स्टाफ है, तो शायद हमारे कॉलेज में नूतन कॉलेज में ये फॉलो किया जाता होगा कि अगर कोई अच्छा काम करता है तो उन्हें रिवॉर्ड दिया जाए। बस इसी तरीके से हमें फॉलो करना है कि अगर आप बॉस होना चाहते हो या फिर बॉस हो तो आप रिवॉर्ड दीजिए, ना कि ब्लेम करिए, डोंट बी ऑब्सेस्ड। देखिए जैसा मैंने आपको बताया कोई हमें नहीं चल सकता कि कोई हमें ऐसा बोले कि ये इतना ही परफेक्ट होना चाहिए या अभी होना चाहिए, वैसे सामने वाला भी हमसे यही एक्सपेक्टेशन करता है कि हम ज्यादा चिड़चिड़ ना करें, हम इरिटेट ना करें। और हम बहुत बार ऐसे करते कि ये काम अभी कंप्लीट क्यों नहीं हुआ, मैं भी बहुत बार कर लेती हूँ, मेरे स्टाफ को बोल लेती हूँ, लेकिन हमारी एक फैमिली जैसे रिलेशन अभी बन गए हैं। तो ज्यादा ऑब्सेस मत बनिए, फ्लेक्सिबल रहिए, काम होते ही रहेंगे, जिम्मेदारियां आपके आपको छोड़ के कहीं नहीं जाने वाली, आप आपकी लाइफ एंजॉय करिए और शांति से काम होने दीजिए, सब काम हो जाएंगे। डोंट गेट इन्वॉल्व टू मच। देखिए हर चीज में आपको ये बहुत जरूरी है एज ए वीमेन, किसी भी चीज में, वो एम्प्लॉय हो, वो क्लाइंट हो या कोई भी हो, आप ज्यादा उसके अंदर इन्वॉल्व मत होइए। हैव सम स्पेस, कोई भी चीज करते हो तो थोड़ा स्पेस रखिए, तभी आपके काम जो है वो अच्छे होंगे। और इसी की वजह से जो मैंने बताया था कि हो सकता है कि जो क्राइम पेट्रोल जैसे जो किस्से हैं वो हमें नहीं रिपीट करने हैं, इसीलिए आप किसी के ऊपर भी ज्यादा ट्रस्ट मत करिए, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। और एक जो पॉइंट इसमें मेंशन नहीं किया है वो मैं आपको बताना चाहूंगी, जो इस साइट की जो इमेज है उसमें आप देख सकते हैं कि मैडम ने भी शुरुआत में बताया था अपर्णा मैम ने कि विमेन देवी का रूप है, दुर्गा है, काली है, सब है। और दुर्गा और काली आप देखते हैं अष्टभुजा, नव दुर्गा, ये सब है, मतलब बहुत सारे काम करती। विमेन भी वैसी है, मल्टी फंक्शनल, एक साथ बहुत सारे काम हम हैंडल कर सकते हैं और यही हमें कंटिन्यू रखना है। हमें एक साथ बहुत सारे काम जो नेमत दी है भगवान ने वो हमें रखनी है, कंटिन्यू करनी है। आपको एक साथ बहुत सारे काम करते आना जरूरी है, अगर आप बॉस भी है और नहीं भी है तो। सो द फाइनल पॉइंट इज डोंट ट्रस्ट एट फर्स्ट इंस्टेंस बिकॉज इट इज कॉर्पोरेट वर्ल्ड, जो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि आप क्यों आपको किसी के ऊपर भी ट्रस्ट नहीं करना है। तो ये सारे पॉइंट्स है, तो ये सब सुनने के बाद हो सकता है कि आपको लगे कि खुद का कुछ काम होना चाहिए, कब तक हम दूसरों के यहाँ पे काम करेंगे, व्हाई नॉट टू स्टार्ट आवर ओन एंटरप्राइज। सो यस, दिस इज अ रियली वेरी गुड ऑप्शन एंड देयर आर लॉट्स ऑफ अपॉर्चुनिटीज फॉर यू विच आई ऑप्ट टू मेंशन ऑन अपकमिंग स्लाइड। मॉडल बिजनेस अपॉर्चुनिटीज फॉर वुमन, अगर आप खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है। मैंने यहाँ लिखा है कि स्मॉल एंटरप्राइज और फ्रीलांसर, जब आप स्मॉल करेंगे तो ही आप बिग में कन्वर्ट हो सकते हैं, कभी भी कोई भी डायरेक्टली एकदम बड़ी कंपनी नहीं स्टार्ट होती है। छोटे आप किस किस में अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं इसके मैंने ऑप्शन दिए हैं। आप डेवलपर बन सकते हैं, आप कोई भी प्रकार की, अगर आप प्रोग्रामिंग आपको आती है तो आप उसमें डेवलपर का काम कर सकते हैं, जिसमें एंड्रॉइड ऐप डेवलपमेंट है, वेबसाइट डेवलपमेंट है, जो आप कर सकते हैं। यू कैन बी डिजाइनर, यू कैन बी आर्किटेक्ट, और ट्रेडिंग और इक्विटी मार्केट में भी आप काम कर सकते हैं, ब्लॉगिंग कर सकते हैं आप, कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं। देखिए दो में डिफरेंस है, ब्लॉगिंग मतलब आपका खुद का पर्सनल आप ब्लॉग लिखना शुरू कर सकते हैं, और कंटेंट राइटिंग मतलब आप दूसरों के लिए कुछ लिखेंगे। ऑनलाइन टीचिंग कर सकते हैं आप, ये तो अभी बहुत चल रहा है। एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं, जो बड़ी बड़ी जो है, मतलब जैसे अमेजोन है, ऐसी जो कंपनी है वो ऑफर की है जिसकी आप एफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं। टेक्निकल कंसल्टेंसी आप प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपका एक्सपीरियंस बहुत जरूरी है, आपने वो सब कुछ हाथ से करके देखना होना चाहिए। पॉडकास्ट डेवलपर है, गूगल इन्फ्लुएंसर है जो अभी बहुत चल रहे हैं, यूट्यूब पे तो बहुत चल रहे हैं, डेटा आर्किटेक्ट है, इंजीनियरिंग ऑडिटर है, ये सारे जो टास्क है आप वो कर सकते हैं। इसमें इंजीनियरिंग ऑडिटर जो मैंने लिखा है, आपके लिए शायद ये वर्ड नया हो, तो ये
इंजीनियरिंग ऑडिट ये हर मतलब आप अगर करना चाहते हो तो ये हर जगह पे काम आ सकता है. कोई भी अगर काम शुरू करता है, कोई भी कंपनी स्टार्ट होती है, तो वहां पे ह्यूमन रिसोर्स ह्यूमंस होते हैं, मतलब ह्यूमन रिसोर्स होते हैं, मशीनरीज होते हैं, तो ये सब को किस तरह से हैंडल करना, मतलब ऑप्टिमम यूज ऑफ रिसोर्सेस एंड रिड्यूस द लॉसेस, ये अगर आपको एक फ्रेम में बिठाना है तो आप ऑडिटिंग कर सकते हैं, इंजीनियरिंग ऑडिटिंग. सो ये सारे काम आप कर सकते हैं. सो होप आप सब लोगों को मैंने जो बताया वो समझ में आया. अब हम कंक्लूजन की तरफ बढ़े हैं. कंफ्यूजन जनरली वी सी दैट आफ्टर एवरी प्रोग्राम वी कंक्लूड अबाउट द टॉपिक एंड इट्स आउटकम. But if you see at the title, I wrote the confusion also. It is so because after learning about culture of corporate world, most of my sakhis must have got confused too. Whether to see one's place in corporate world or not with all these challenges. So my dear sakhis, I can conclude this by saying, yes, we all can see our place in corporate world because at every endeavor, challenges will be there. So whether it will be at corporate world, home, or any profession, whatever you are, like housewife, mother, sister, friend, grandmother, daughter-in-law, or mother-in-law, सबके लिए आपको challenges तो है ही. तो आपको वो challenges को consider करना है, अपनी ढाल बनानी है और झांसी की रानी बनके आगे बढ़ना है. It is true to say that we women have always proved to be one amongst top professionally dominant corporate world by men. So take a big leap and make one place for you. So happy moment to all. This is all for today from my side. And thank you so much for listening me. So before we start question and answer session, मैं आप सब लोगों से बोलूंगी कि प्लीज पहले तो ये जो मैंने यहाँ पे मेरी वेबसाइट, मेरा मेल आईडी और नंबर लिखा है वो आप नोट डाउन कर लीजिए. अगर आपको फ्यूचर में कुछ भी जानकारी चाहिए हमारे कोर्सेज के बारे में, किसी भी और चीज के बारे में, आप ये प्लीज नोट डाउन कर लीजिए. और क्वेश्चन आंसर सेशन शुरू करें उसके पहले मैं एक कॉपलेट बोलना चाहूंगी. आई वॉन्ट टू शेयर वन कॉपलेट विच आई फॉलो. इट इज इन मराठी आणि ते असं आहे की स्वतःच्या हाताने स्वतःच्या जीवनाचा स्तर उंचावण्याची निर्विवाद क्षमता माणसामध्ये आहे, यापेक्षा दुसरी प्रेरणादायी गोष्ट मला माहित नाही. हम इसको यहाँ पे इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि स्वतःच्या हाताने स्वतःच्या जीवनाचा स्तर उंचावण्याची निर्विवाद क्षमता एका महिलेमध्ये आहे आणि यापेक्षा दुसरी प्रेरणादायी गोष्ट मला माहित नाही. Thank you once again. Thank you so much. Thanks, ma'am. So, if you have any question, please ask. Dear participants, the forum is open for the question answer. If you have any questions, ma'am will answer. Just unmute. Aparna, ma'am. Yeah. Yes. Pura jo program hai, wo achhe se sunai diya. Yes, ma'am. No problem at all. Not by the any technical issue or even not by the content wise. Yeah, thank you so much. Dear participants, this forum is open for aap puchiye tab tak main pani pi leti hu. Yeah. So if you have any question, please unmute yourself and ask your question. Students, faculties. Hello ma'am, am I audible? Yes, you are audible. Thank you so much Kajal ma'am, had a great session. So I want to ask, what challenges did you face while opening your business at starting and how did you tackle them? Yeah, very wonderful question. What are your name? I'm Vidya here. Vidya. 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 Vidya Vinayana Shobhate. So, Saraswati Mata ko naman karti hu. Aur bilkul, jab maine company start karti, aap soch sakte ho ki 2014 mein engineering hone ke baad, ek saal baad hi maine क्यों कंपनी स्टार्ट की. शॉर्ट में बताना चाहूंगी कि मैंने कंपनी क्यों स्टार्ट की. हर इंजीनियरिंग स्टूडेंट जब फाइनल ईयर में जाता है तो वहां पे उनको जॉब के लिए अपॉर्चुनिटीज आती है. तो मैं भी एक कंपनी में गई थी, कंपनी का नाम नहीं लेना चाहूंगी, एक कंपनी में मैं इंटरव्यू देने के लिए गई थी. तो जब मैंने इंटरव्यू वहां पे दिया तो वहां पे मुझे इस तरीके से
मतलब सिलेक्ट तो किया गया लेकिन जॉब इस तरह से दिया गया जो बिलो डिग्निटी था, मतलब 10th फेल 12th फेल जो लोग काम करते हैं उसके उनको जिस तरह से जॉब दिया जाता है उस असेंबली लाइन के ऊपर मुझे काम दिया गया था, जो मेरे लिए बहुत मतलब मुझे झिंझोर दिया था कि मैंने इतनी 4 साल इंजीनियरिंग की उसके बावजूद भी मुझे इस तरह से काम क्यों मिला है, क्यों ऑफर किया गया है। जब मैंने उनसे पूछा तो उन्होंने मुझे कहा कि यू डोंट हैव बोले प्रैक्टिकल एजुकेशन, प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है बोले आपके पास। तो बस ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जो मैंने शुरुआत में पहले फेस किया था, प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, इसकी वजह से मैं कहीं पे मुझे अच्छे से जॉब नहीं मिल रही थी। और इसीलिए मैंने शेयर किया कि आपके पास स्किल्स होने जरूरी है, और इसीलिए फिर मैंने ये सोचा कि मैं अकेली नहीं हूँ जिनके पास प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे कि जिनके पास प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, स्टूडेंट्स होंगे मेरे जैसे। तो मैंने खुद की पहले क्लासेस स्टार्ट किए और उस क्लासेस से फिर कन्वर्ट किया कंपनी में। ऐसे वक्त में बहुत सारे चैलेंजेस थे। सबसे पहला चैलेंज कि मैं एक मराठी स्कूल में पढ़ी हुई हूँ और एक ऐसे इंडस्ट्री में रहना जहाँ पे लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट होती है, लैंग्वेज इज वेरी बिग बैरियर, उस बैरियर को क्रैक करते हुए जाना ये बहुत बड़ी बात थी। एक ऐसी फैमिली से हूँ, एक मराठी फैमिली से हूँ जहाँ पे मैंने आपको बताया कि कोई भी इंजीनियरिंग बैकग्राउंड नहीं है, उस बैकग्राउंड में से आगे बढ़ना बहुत डिफिकल्ट था, लेकिन मेरे पेरेंट्स को मैंने कन्विंस किया कि मैं क्या कर सकती हूँ। और वो कन्विंस करना जरूरी है बेटा, और कन्विंस आप तभी कर सकते हैं जब आपके पास कुछ प्रूफ हो, आप दे सको कि यस ये स्किल इसके पास है जिसके लिए इसे अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। जब तक आपके पास स्किल नहीं है तब तक आप किसी को भी कन्विंस नहीं करा सकते हैं। सो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास स्किल्स रखे और आप आगे बढ़े। और ये सारे चैलेंजेस करने के बाद ही मैं आज आपको बता सकती हूँ कि आज मेरा खुद का विजिटिंग कार्ड ये है, और एक बहुत बड़ी हम जो ओवर द ग्लोब पूरी मतलब पूरी दुनिया में KITS काम कर रहा है, काजल इनोवेशन एंड टेक्निकल सॉल्यूशन, ये KITS का लॉन्ग फॉर्म है। सो चैलेंजेस आपको आएंगे, बहुत सारे आएंगे, तो आपको बस उसमें से वे निकालते आना चाहिए। और अगर तुम्हें भी कोई चैलेंजेस आते हैं तो मुझे जरूर पूछो, मैं रेडी हूँ तुम सब लोगों को हेल्प करने के लिए। तो मैं चाहती हूँ कि विमेन्स आगे बढ़ने चाहिए। विद्या, ग्रेट मैम, थैंक यू सो मच। होप तुम्हें मैंने जो अभी शॉर्ट में बताया yes, वो समझ में आया। यस मैम, डेफिनेटली, थैंक यू सो मच। थैंक यू। देखिए, बहुत लोगों के लिए कोई सवाल पूछता है उसके पहले बताओ कि बहुत लोगों के लिए हो सकता है कि फाइनेंस भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो, जो मेरे लिए था। क्योंकि कोई भी कंपनी आपको स्टार्ट करनी है तो आपको दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्चुअली तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट, आपके लिए स्किल्स, सेकेंड फाइनेंस बहुत जरूरी है। कैपिटल हो, अगर आपके पास नहीं है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना है तो कैपिटल तो जरूरी है। और थर्ड है आपके पास एम्प्लॉयज या फिर आपकी टीम, एम्प्लॉयज नहीं बोलेंगे, आपके पास टीम होना जरूरी है। क्योंकि बेटा 10 दिमाग के काम एक दिमाग कर सकता है लेकिन 10 हाथों के काम एक हाथ कभी नहीं कर सकता। तो आपके पास ये तीन चीजें होना जरूरी है, और इसके लिए बहुत मेहनत की है मैंने, मार्केट से भी बहुत पैसे उठाए हैं। जो मैंने लोन्स लिए थे वो अभी सब नील कर दिए है, और इसके लिए आपके पास कैपेबिलिटी होना जरूरी है, तभी आप ये सब कर सकते हैं। और आप पर ट्रस्ट भी लोग तभी रखेंगे जब आपके पास कैपेबिलिटी होगी। तो एक एम डिसाइड करिए क्या स्किल है आपके पास, वो पॉइंट आपको ढूंढ के निकालना है, वो किक जरूरी है जो किक आपको आगे लेके जाएगी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में। Yeah, so it's very important sure. that we can see from your talk and all other things that it's very much important to be headstrong and always know that yes, I'm right. Then only then you can convince others. So how you will suggest my students as well as all audience? So how to work on this factor? Very important question, ma'am. See,
एक पॉइंट मैंने शेयर किया था, दो तीन पॉइंट है इसके बारे में जो आप लोगों से मैं शेयर करूंगी. फर्स्ट पॉइंट कि आप स्ट्रांग तभी हो सकते हैं जब आपके पास किसी चीज का नॉलेज है. आपको एक की सोर्स, एक सब्जेक्ट आपको पकड़ना है जिसके ऊपर आप स्ट्रांग हो सके. बहुत बार अभी तो मतलब हम जैसे बोलते हैं मास्टर ऑफ वन एंड जैक ऑफ ऑल, जो ये जो फ्रेज है उसमें से अभी आपको ये पॉइंट निकालना है कि आप किसी भी चीज में मास्टर तो नहीं बन सकते, लेकिन कोई ऐसा पॉइंट है जिसके ऊपर आपको बहुत ज्यादा फोकस करना है और बाकी के जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सब सब्जेक्ट की भी जानकारी रखनी है, क्योंकि मल्टीडिसिप्लिनरी होना भी जरूरी है. दूसरा आपको है, आपके पास लोगों को जोड़ने की कला भी होना जरूरी है. जब आपके पास ये होगी तब भी आपके कम्युनिकेशन स्किल्स की वजह से आप ऐसे लोग तैयार कर सकते हैं जो आपके साथ आपकी जो थीम है, आपकी जो आइडिया है उसके लिए काम कर सके. सो स्टूडेंट्स को मैं यही बताना चाहूंगी कि आप अपना जो ड्रीम है वो आप होम से स्टार्ट करें, अपने घर से स्टार्ट करें, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं और वो जो आपके दिमाग में जो थीम सॉरी आइडिया है उस आइडिया को आगे बढ़ा सकते हैं. और हाँ, एक इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं जो आपको बताना चाहूंगी कि देखिए, हम लोगों को, बाहर के लोगों को तभी कन्विंस करवा सकते हैं जब हम हमारे घर वालों को कन्विंस करा सके. पहले हमें सबसे पहले आपको आपके घर में आपके जो पेरेंट्स है उनको कन्विंस कराना है, उनको बताना है कि आप क्या कर रहे हैं या फिर क्या करना चाहते हैं, और उसके बाद ही आप बाहर के लोगों को कन्विंस करा सकते हैं. तो ये पावर आप में होने चाहिए. तो स्टार्ट फ्रॉम योर होम. थैंक यू मैम. हेलो हेलो मैम, कैन यू आंसर क्वेश्चन? आई एम अवेलेबल. Yeah. Yes. So first of all, thank you, ma'am, for such a wonderful session. Like it was like all eyes-opening lecture for us, because there were many things we were unknown of. So my question is like, when we were going through some of your slides, we got to know that women are less likely to have an access to a senior leaders to become a senior leader. So when we enter into a job. And like after a gradual period of time, then we wish to have a senior post. And when I got to know about all these things, like men's are usually dominating this kind of jobs and all. So in that situation, what we should do? Like though we are strong technically or in other manners, but still, how can we get that position if we wish to have? First of all, so kind of you to ask this question and attend the webinar. And the answer starts with, all begins with developing quality in oneself. ये बहुत जरूरी है. जो आपने पॉइंट बोला है कि आपके पास आप स्ट्रांग हो टेक्निकली लेकिन फिर भी मेल डोमिनेंट हो, तो ये अभी बहुत कम हो गया है. ये ऐसा अभी बहुत बार नहीं होता है. अगर आप स्ट्रांग हो, क्योंकि विमेन्स के लिए बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट के भी रूल्स है, फैसिलिटीज है, निकाले गए हैं जिसके थ्रू आप आगे बढ़ सकते हो, जिसके थ्रू आप काम कर सकते हो. सो लेट मी नो अगर आपके पास कोई ऐसा स्किल है जो आप चाहते हो कि ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होने के बाद आप वहां पे जाना चाहते हो, तो वो मुझे बताइए. मैं आपके लिए उसमें और क्या क्या गाइडेंस लग सकता है, किस तरह से आप आगे जा सकते हैं, इसके लिए आपको सजेशंस प्रोवाइड करूंगा. थैंक यू मैम. या बिकॉज यू हैव टू बी क्लियर एंड परफेक्ट विथ योर थॉट्स. जब तक आप उसमें नहीं होंगे तब तक आप कुछ भी आगे नहीं बढ़ा पाएंगे. Hope you understood the thing which I shared with you. Yes, ma'am. Yes. Thank you. Thank you. Does anyone else would like to ask any question? Okay.
Is any other participant would like to ask any question? अगर किसी को सवाल पूछना है लेकिन अभी प्रॉब्लम जा रही है या फिर सबके सामने नहीं सवाल पूछ सकते तो मैं ऐसे स्टूडेंट्स को कहूंगी कि मेरा जो ईमेल एड्रेस है आप उसके ऊपर मेल कर सकते हो या फिर मेरा जो नंबर दिया गया है उसके आप उसके ऊपर भी आप मैसेज कर सकते हो. हेलो मैम, आई विल बी हैप्पी टू आंसर योर क्वेश्चन. यस यस प्लीज. So I'm Sharvari. I have a problem that I can't say no to people. You mentioned in one of your slides. Yes. So like सामने वाले को बुरा लगेगा इसीलिए I don't say no. So how to overcome this thing? Yes. सबसे पहले तो ये बहुत अच्छी बात है कि तुमने सबसे सबके सामने ये admit किया कि तुम्हें ये problem है. देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि उसके जो भी लॉसेस है उसकी तरफ देखते हैं. अगर कभी ऐसा कुछ हुआ कि आपको किसी ने बोला कि यार शर्वरी मुझे ना अभी 5000 रुपीज की या 10000 रुपीज की बहुत जरूरत है, क्या तुम मुझे वो दे सकती हो? अगर तुम्हारे पास वो पैसे नहीं है तो व्हाट यू विल डू? क्या आप ऐसा तो नहीं कर सकते कि किसी और से जाके मांग के लाओगे और फिर उसको देंगे आप? नहीं, आप ऐसा नहीं करोगे. या फिर अगर आप ऐसा शर्वरी तुम अगर ऐसा करती हो तो इसकी वजह से तुम्हारे फिर आगे बहुत लॉस होने वाले हैं. तो हमें ये कब भी जब भी तुम्हें कोई भी कुछ भी ऐसा सवाल पूछता है जो तुम नहीं कर सकती या फिर तुम्हें उनको बताना है कि ये इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी, तो उनको आप बोलिए कि गिव मी सम टाइम. सबसे पहले तो समय मांगिए आप कि मुझे थोड़ा समय दीजिए इसके ऊपर सोचने के लिए, और बाद में आप उसकी थोड़ी सी एनालिसिस कीजिए कि क्या ये चीज मैं कर सकती हूँ या नहीं कर सकती, इसमें मुझे क्या क्या लॉसेस हो सकते हैं. तो जब आप उसके लॉसेस जो है वो आप निकालेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे, उसके बाद आपको ये कॉन्फिडेंस लाना है कि आप, क्योंकि इसका रीजन ये है कि अगर आप समझे कोई किसी ने आपको कुछ मांगा और आप अगर उनको नहीं नहीं बोल पाते हो, आप उनको हाँ बोल देते हो और फिर बाद में आपसे वो चीज नहीं हो रही है तो वो उसका भी नुकसान है. अगर किसी की कोई हॉस्पिटल में हो और आपको वो टाइम पर मांगे कि शर्वरी क्या तुम ब्लड दे सकती हो और तुमने बोला हाँ मैं दे सकती हूँ, फिर बाद में उनको पता चले कि शर्वरी तो इतनी छोटी सी है कि वो ब्लड नहीं दे सकती, उसके खुद के पास ही ब्लड नहीं है, तो वो उनकी जान पे बीत सकती है. तो ऐसे वक्त आपको ये सोचना बहुत जरूरी है कि क्या इससे सामने वाले का और मेरा दोनों का नुकसान हो सकता है. अगर आप ये सोचेंगे तो हो सकता है कि आप आंसर अच्छे से दे सके. आई विल सजेस्ट यू टू डेवलप योर इमोशनल इंटेलिजेंस. आप जब अपना इमोशनल इंटेलिजेंस डेवलप करेंगे तब भी आपके लिए आप डिसीजन ले पाएंगे. लॉस किसी का भी नुकसान नहीं होना चाहिए, ये अगर आपने दिमाग में रखा तो आप ना बोलना शुरू कर देंगे. यस मैम, थैंक यू, मेरा आंसर है. और फिर भी अगर कोई भी ऐसी सिचुएशन है तुम्हारे पास कि ऐसा किसी ने मुझे बोला है, आप मुझे पर्सनली भी बाद में पूछ सकते हैं, मैं आपको बताऊंगी कि आप उसे उस सब्जेक्ट को किस तरह से हैंडल कर सकते हैं. ओके मैम, थैंक यू. या मोस्ट वेलकम. Is anyone else would like to ask? Okay. Other questions are there? You, as ma'am has already mentioned, she has shared her mobile number as well as email ID. So you may ask further also, if not now. So Kajal ma'am, on behalf of Nutan College of Engineering and Research, I would definitely would like to say thank to you for giving such an enlightenment session for my student as well as for all the participants. And definitely with your session, we can say that all those who attended your session will come to say that, yes, I'm not the just product of my circumstances, I'm a product of my decisions. So definitely for giving this confidence to all, thanks a lot, ma'am. And from our college, from our management, everywhere, from every one of us, I would just would like to give the sincere thanks for giving this wonderful session, ma'am. Thanks a lot. Thank you. Thank you so much for giving me this opportunity to share my thoughts, my experience with wonderful girls, students, and all the attendees. Yes, thank you so much. Yeah.
hope you are recording this session. Yes. And you are collecting the feedbacks from all the attendees. Yes, ma'am. Please do share this with me. Yes, ma'am. Thank you once again. Yeah. Thanks a lot, ma'am. Thanks. Yeah. Thank you one and all for attending the session. Yeah. Okay. Thank you. Thanks, ma'am. Should I end the call? Should I leave the meeting, ma'am? Dear participants, on your registered mail ID, we'll share a feedback form. Please give the feedback. It will definitely help us to improve. Thank you, one and all.